दोस्तों इन जानवरों को घर में गलती से भी नहीं पालना चाहिए। नंबर 1 पर है व्हाइट पांडा। लोग इन्हें टेडी बियर भी बोलते हैं और ये देखने में बहुत ही ज्यादा क्यूट लगते हैं। ये अपने खाने के लिए बहुत नखरे करते हैं और ये खाने में सिर्फ बांस ही खाते हैं। आपको बता दे पूरे दिन में ये 15 घंटे तक खाते हैं और एक दिन में करीब 12 किलो बांस खा जाते हैं। अगर इनको टाइम पर खाना नहीं मिलता तो ये आप पर भी हमला कर सकते हैं। नंबर 2 पर है सांप। दोस्तों कई जानवरों का दिमाग इतना तेज होता है कि वो आपको कभी भूल नहीं सकते और वहीं सांप ऐसे बिल्कुल भी नहीं होते। आप सांप को कितना भी खाना पीना खिलाना या उनको प्यार देना वो आप पर कभी ना कभी हमला कर ही देंगे। नंबर 3 पर है गिलहरी। इनके दांत बहुत नुकीले होते हैं और इनके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। ये अपने दांत नॉर्मल शेप में लाने के लिए पेड़ों का यूज करते हैं और अगर इनको पेड़ नहीं मिलते तो ये इंसानों पर भी हमला कर देते हैं।